लड़की को। चलो लेट्स गो। सो हम आ गए। वेलकम गाइस टू माय चैनल। अब हम लेंगे पंगे थोड़े फ्यूरी शिवा से। अरे मैं किसी से भी खेलूँ भाई, शॉटगन ओनली है। आजा भाई आजा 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 आजा। यो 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 देखते हैं हमारे टीम मैच। लेट्स गो। डिसाइड बाद में होगा। ओ भाई कहाँ गया? Blue team has scored for the first time. ये क्या लिखा है? गलती से नहीं, लोड आउट कर। देखो ये नूब है, नूब है। Target down. Reloading. ऐसे मुझसे पंगे मत लो, गान मार दूंगा मैं। Cover me. अरे भाई कुछ नहीं लगी। ओ भाई कुछ नहीं लगी। क्या चूतिया पाया भाई? देखा, इसे कहते हैं लैग। 108 पिंग आ रही। ए गया। ओ कुछ तो बोल तू भी। फ्यूरी शिवा, फ्यूरी शिवा शिव भक्त है। चलो भाई चलो भाई चलो भाई। ओके ओके आजा। ए पीछे। यार गन बहुत गंदी है यार। चलेगा, इट्स फाइन। ओ आया तू भी ले ले डबल बैरल। डबल बैरल इज ओपी। गांड लग जाती है डबल बैरल। डबल बैरल का एक शॉट। Killing spree for the blue team. बोलता हूँ मैं, इससे चैलेंज मत करो। आजा, डबल बैरल नहीं यूज करूँगा। चल ठीक है। Target down. लो भाई यो ये वीडियो भाई चैनल पे अपलोड होगी। पीछे। अरे अरे भाई पीछे चूतिया पे हो गए भाई। कहाँ से आ रहा है मेरे को कुछ समझ में नहीं आ रहा। हेडफोन्स में। अरे यार Reloading. Cover me. अरे सर छुपो मत यार गुड्डू भाई। छुप मत चल। ए छुप के आ रहा है यार पीछे आगे से। कहाँ से आता है बहन छुप?
अब मार के दिखा दे भाई, आई एम चैलेंजिंग यू। Cover me! Reloading! Cover me! Reloading! Killing spree for the red team! Yo boy. Half of the match is over, and the blue team is in the lead. Enemy down! साला फिर से वही कर दिया डबल सिक्स। अरे भाई तो डबल बैरल ही चला रहा हूँ मैं। Target down! भाई रवाना हो। ए सॉरी। अरे यार पीछे से अंकल डिस्ट्रैक्ट कर लिए बैंचोद। Enemy down! चल बेटे। Cover me! अरे भाई हेडफोन्स नहीं है, दैट्स व्हाई आई एम जस्ट Reloading! Expired! यार ओ आजा बेटा आजा। Cover me! ए furyshiva is on the fire। ओके गाइस आपको बता दूं furyshiva Reloading! भाग रहा कैसे? Cover me! Target down! याद है हाँ की बस ये तो बहाने होते भाई, गांडे फाड़ी जा रही थी। सॉरी गाइस बैकग्राउंड नॉइस थोड़ा अवॉइड कीजिए। यहाँ थोड़े पीछे थोड़े मतलब यू नो आई एम नॉट इन करेक्ट प्लेस। थोड़ी बकचोदी हो रही है पीछे बट डजंट माइंड। Reloading! कोई बात नहीं डबल बेर Dad Lopi in the chat boys। Cover me! Happy birthday। Shoo। Oh भाई। खाली मैं बात करता हूँ और बॉटल भी खाली करता हूँ। ये कैसे मार दिया पता आ गया था। सॉरी गाइस ये थोड़ा बैकग्राउंड नॉइज यू नो। भाई पापा को ऐसे कर रहे हैं इन लोग, देखो फ्यूरी डैडी को। Expired! तुझे पता है मैं कौन हूँ? हाँ? Killed! ये सोते हुए आया था। Reloading! ये पतरे पे से कैसे मार लेता है भाई, क्या बकचोदी है। पतरे पे चढ़ के भाई ले ही लेता है ये। ए कुत्ते आया बाबा। अरे कैसे नहीं लगा बहन की लोड़ी। भाई दो पीछे करके
Blue team leads with 30 ए भाई मैं seconds नहीं आ left. रहा भागो बैंचोद भाई नूब के जैसे मार रहा हूँ Nice shot. चल यार एक बार तो मैं तो शॉट कर चल Blue team victory. थैंक यू गाइस